Bema ko ba? Ale, asam mio. Mari tuting ni. Tuting ha. Ngazo anda mio ni ba? He has a YouTube channel. That's okay. Okay. Yeah, please do follow him. We have 3 YouTubers here. Hi. Hello family members and welcome back to my channel. It's me Agukat once again, and first of all, don't forget to subscribe my channel and like, comment, share, and please don't skip my video. Only watch till the end. So Okay, finally यहाँ एक टिबेटन दीदी है, उसने इनवाइट किया था. दीदी अपना खुद ही का प्राइवेट का घर है, तो हमको लंच में बुलाया था. तो फिलहाल हम यहीं पर अपना बाइक पूरा यहीं रखा. पार्किंग बहुत अच्छा है, तो मैं दिखाता हूँ अंदर. ठीक है, बैटरी भी बहुत कम है. ओके, अभी दीदी का घर है. दीदी कौन है ये पता नहीं है, लेकिन बताता हूँ पूछ के. अभी हम ईटानगर जाते हुए एक दीदी ने हमको इनवाइट किया था, हमारा राइडर्स को और TYC को. दीदी का घर बहुत अच्छा है. ओके, इधर मैं दिखाता हूँ लंच. थैंक यू. आज का लंच स्पॉन्सर दीदी है. चावल, चिकन, दाल, ये और ये. ओके, स्टार्ट. Nanya aja tulen namlache, tulen namlagi bu demlache. Ande sao. Ngasde phone number samlo la ngajo une ning thaba tuche shui. 토치나. Ningon shila chasa guri number re. Ande ni ngajo da samlo bike samlo la mutiji da gaji. Shende blas. 토치나. tuche shui jude. tulen namla jedaji. Jedaji che. demlaji tamju sha. demla बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Come on, please. I need this TYC get a certificate. I'm not sure. Some fish. Hey, but someone can take a bit of Indian jazz. You know, not there. Dalosilla, Lobjon number, Lobsur. Yeah, you made it. I mean, seems to want to take some cheese and telling us that Mazu Yard you came. I'm not going to this year. No, I just like this is Mazu, you can the money YouTube. Then nga phagong la phone je ba. No. Kung la tinde phe do ne khawat no kuch ngal contact number ra gir ba epana su la tang su chate kadi na ngara ready chige la ro ba. Oh yor sa. Ano kung la sung na ano ngara lo phone number su na tang ngara kadi su bi la ro ba. Lo san la su kira. No. Tusha. 토치. 상원 서비스는 투시에 주는 데도 비도 보니 투시에. Kita kan su duty ro ngara su duty ro. Lazo. Surya shuma chu pen ni pen na shumai ni. Ni pen na chita kita number yor. No. Pen na ro ta ta kan su tinga ko ni. Ngati YouTube ba ta na ha ko marwa. Ngati darsang ngati dalo se group ni chen pe. तो अभी यहाँ मीडिया कॉन्फ्रेंस चल रहा है, तो मीडिया वाला देख फुटेज ले रहा है. ओ अब बनाने के लिए आया भाई. अपना फेगल भाई का ये टूट गया भाई. ये श्यामास का स्टैंड. 2-3 आदमी का काम करना है यहाँ पर ना. फाइनली ईटानगर पहुँच गया. शायद आज हम यहीं बैठेगा लग रहा है. तो फिलहाल बैटरी भी ज़्यादा नहीं है, तो हाँ ले रहा. ಅದು ಅಂತ ದಿಸ್ ಎಷ್ಟು ಅಂತಾನೆ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ ಚಿಂತೆ ಉಂಟಿಗೆ ಲಾಸೋ ಚಲೋ ಶುನು ರೇ ದೇಗ ಜೆ लस. फिलहाल के लिए यही लेके आया था. अभी रिफ्रेश होगा ना तब नीचे जाके तब सामान उठाऊँ. Let's just let
तुझे ओके यहाँ पूरा खाता का ये हो रहा है और यहाँ पर रूम का व्यू मतलब अभी अंदर है लेकिन रिसेप्शन का व्यू बहुत अच्छा है ना देख सकते हो अभी शायद यहाँ थोड़ा सा गैदरिंग और रिफ्रेशमेंट लग रहा है ओके अब ये है ना ये एक दीदी का रेस्टोरेंट है मतलब होटल और रेस्टोरेंट दोनों है मैं बाद में बताता हूँ दीदी कौन है देख रूम देखो बाप रे इतना अच्छा है अब मैंने ये लेके आया था ना फ़िलहाल अभी वो भी लेके आना है और देखो ये है और टॉयलेट भी है ना मतलब खुला है ओके तो दिखाता हूँ भाई अब सामान लेने चला ओके ईडन नगर का SFT यू गाइस आर फ्रॉम ईडन नगर SFT राइट ओके ईडन नगर SFT पूरा आया तो यहाँ More stuff from downstairs. 오케이, what's your name? 롭상규 표버래. 미야, 다원 오케이. 그라밍. 배만 도지. 오케이, what's your name? 배만. 배만 이동. 캐밍. 밍, what's your name? 발데소모. 오케이, nice to meet you. 배마. 오케이. SFT रा. Yeah, thank you so much. उन लोग अभी ना फिलहाल तो हमारा राइडर्स को खदाक पहनने के लिए उन लोग आया था तो अभी मैं दिखाता हूँ ठीक है The team of Tibetan Youth Congress. Welcome to Itanagar. And we are the members over here. Like we are from SFT Itanagar, and we are only like our 1 year has been completed. Like it's just like 5 days back. It was our anniversary. So this is in the run. So like our members are we don't have any like Tibetan members, but we have 10 Arunachal tribal members are there. Like we have members from different tribes like Galo, Nishi, Apatani, Monpa, like even from Mechuga. So that we like we're quite involved with these things. Like we have observed March 10, then we had a film screening over there in Gonpa where like we gathered more than 200 crowds. We showed like the Great Escape movie and the things in the Gonpa which religious things are involved, like we usually take part on that. Thank you. So he's our joint secretary Singh Chumbal. Yeah. So he worked in the SFT Yeah. for a very long time. Climbing Yeah, he was the one of the I climbing met in the instructor. cafe, right? I used to be like time trainer. Like we printed it. Oh, okay. So I'd ask Asham to distribute. Oh, lovely. Yeah. Inshallah. Thank you. It's impressive, yeah. Well printed. Ringu worked the art, this one. Okay. थैंक यू सो मच ओके जो उन लोगों ने ये दिया बहुत अच्छा बना है मतलब अंदर है ना किताब जैसे और पीछे में लगा है The power of truth never decline. Force and awareness may be effective in the short term, but in the truth that prevails. Thank you so much. Thank you. बहुत अच्छा बनाया On behalf of Tibetan Youth Congress and all these migrated participants, so we want to thank our SFT Itanagar executive members and bodies who welcome us. It's really encouraged. So it's honoring us with your welcoming gesture with the Kata. So your active contribution for the cause means a lot to us. Our Itanagar teams are with Lam and Basan. He has a YouTube channel. That's okay. okay. Yeah, please do follow him. We have 3 YouTubers here. Oh. So just
Let's have exchange program. ओके तो फाइनली खाना पूरा यहाँ है, तो मैंने सामान पूरा यहाँ लेके आया। तो आज रात हम यहीं बैठेगा, हम यहीं पर बैठेगा। और यहाँ का मालिक एक दीदी है, मैं कल बताता हूँ। तो कल हम जा रहे हैं अरुणाचल प्रदेश के सीएम मिलने जा रहा है, श्री पेमा खांडूला। गुड मॉर्निंग। तो अभी ईटानगर पे हम बाइक पूरा यहाँ रेडी हो गया। तो फिलहाल हम ईटानगर से जा रहा है, आज जा रहा है मियो। तो यहाँ कल नाइट स्टे किया था ना, यहीं पर ब्रेकफास्ट करके हम जाएगा। मॉर्निंग व्यू मेरे रूम से बाहर। मेरा रूम ये है ना, ये वाला 108। ओके, चाय भी हो गया, अब जाना है भाई। हाँ, ईटानगर पे जब भी आएगा ना तो रूम मिलेगा आपको यहाँ पर। रूम का मालिक यहाँ दीदी है ना। 미호 준비된 산에다. 다들 킬로미터 트리베이나 쉽게 하라지. 근데 가서 계속 다니는데 상관도 뜻이 가서 단지 다 캐펜 서빙이 다 쉬이. 돌아. 그래서 가서 그 가서 파이 조베베나. 근데 만 내는 진짜 뭐 점점에 미호 출들이. 고베나 가니래. 돌아. 가서 이메일 기파에 하가기 가서 링크 다시. 근데 멤버들 가서 줘야 돼. 근데 가서 니 간 조조 신지 쉬이. 돌아. ओ अब फाइनली हम यहाँ आ गया ईटानगर में, चीफ मिनिस्टर का घर पे आ गया। तो फिलहाल हम सब रेडी हैं। तदीरता अरुणाचल प्रदेश की चीफ मिनिस्टर श्री पेमा खांडूला की रूम दिन रेस्ट अन्य देशों लता तो टीवी की सूरत लांदा कोना किया था याद थंबला पेमा खांडूला की ऊपर तो सिने शायद नाशा। अभी हम सीएम साहब को वेट कर रहे हैं, तब तक हम चाय और ये थैंक यू सो मच सर। एक्सपोज चलिए आइए सब लोग बाइक के सामने खड़ा होगा। हमारा ब्रेकफास्ट हो गया, तो हम अभी जा रहे हैं एमएलए को मिलने जाना है।
ओके देन सी या। अभी हम एमएलए अरुणाचल प्रदेश का एमएलए को मिलने आया, ये है ना। ओके नहीं, कल हम मैडम के पास ओके, तो हम यहाँ से मियो जा रहे हैं, मियो चंबलिंग। तो फिलहाल हम यहाँ पर वेट करके हम यहाँ पर चाय पी के इसके बाद हम जाना है। और यहाँ से पासीघाट 143 किलोमीटर है। तो हम अभी बीच का रास्ते में है ना। थोड़ा अच्छा किया दिन भी, क्योंकि हमने अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर श्री पेमा खांडू से भी मिला था और 1-2 एमएलए से भी हमने मिला था। बहुत बढ़िया है। ओके, तो यहाँ से मियो आने में 2 घंटा है। बाप रे, मियो का रास्ता में ना इतना ऑफ रोड बाप रे, गड्ढा ही गड्ढा, बहुत ज़्यादा गड्ढा है। यहाँ पर आने के लिए ना कम से कम थोड़ा सस्पेंशन अच्छा होना चाहिए, नहीं तो बाप रे गड्ढा इतना ज़्यादा है ना। ऑफ रोड में ज़्यादा जाएगा ना तो नट लूज हो जाता है ना। तो फिलहाल यहाँ से हम मियो चंबलिंग में करीबन है, मैं दिखाता हूँ, 2 घंटा 39 मिनट 120 किलोमीटर। अगर यहाँ से तुरंत जाएगा तो 6-10 पे आएगा। तो हम तो यहाँ वेट कर रहे हैं, तो थोड़ा सा लेट हो जाएगा ना। अब देख लो भाई, झंडा भी पूरा देखिए, यहाँ पूरा कितना हम भगाता है, आप देख सकते हो कितना भगाता है। देख झंडा पूरा खत्म हो रहा है, देख और भी खत्म हो रहा है। अभी ऑल इंडिया तक है ना, ये पूरा इतना तक होगा, आधा तक हो जाएगा, देखना। ओके, तो अभी नामचिक आ गया, चांगलांग डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पर हमारा बाइक पूरा एंट्री हो रहा है। तो फिलहाल यहाँ पर एंट्री करता है। तो नामचिक चांगला डिस्ट्रिक्ट में आ गया और यहाँ बाइक एंट्री करना पड़ता है। यहाँ पुलिस लोग यहाँ बैठा है और अभी हम पूरा यहाँ पर एंट्री कर रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ एंट्री कैसे करता है, मैं आपको दिखाता हूँ। चांगलांग डिस्ट्रिक्ट एंट्री करना पड़ता है 1725। ओके, तो इसके बाद सीधा जाना है। यहाँ से करीबन 20 किलोमीटर है ना, मियो चंबलिंग। तो दोस्तों फाइनली यानी मियो चंबलिंग लेस रो बाइकर समझ लेस रो। हम सब बाइकर यहाँ आराम से पहुँच गया, सेफ्टी के साथ पहुँच गया भाई। फिलहाल हम आया मियो चंबलिंग पे। तो यहाँ पर यहीं को लोकल लोग तो हमारा को बहुत अच्छा वेलकम किया था, वार्म वेलकम। तो मैं दिखाता हूँ। 오늘 가다 그래 미 몽bil 가다 형이 몽다 가라 그래 사실 슈누제 슈누 요라 슈누 비미 아니데 멤버기 암지 멤버 암지제 암지 아니게 사니 사디가 지라 사니제 사디 아니 엑스컴이요 ओके थैंक यू सो मच। ओके यार, जो माला पहनाया सब अलग अलग है। जैसे मान लो कि रीजनल टिबेटन यूथ कांग्रेस, रीजनल वुमेन टिबेटन वुमेन एसोसिएशन, साथ में मतलब एक्स आर्मी और सेटलमेंट ऑफिसर सब है, मतलब सबका है, ठीक है। तो फिलहाल हम पूरा यही आ गया, यहाँ दिखाता हूँ यहाँ पूरा। तो फिलहाल हम ऊपर जाएगा। हमने ना लंच नहीं किया था, क्योंकि यार लंच करेगा ना तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा टाइम है ना ले। अगर हम लंच करेंगे ना तो टाइम ज़्यादा ले लेते हैं ना। तो हमने बिना लंच करे उस सीधा आ गया। तो अभी फिलहाल यहाँ आना है और यहाँ हम डिनर करेंगे, ठीक है। नहीं तो क्या बोलो यार, पेट के अंदर जो कुछ रहा है। ओके, दिस इज़ द अरेंजमेंट। बाप रे, इतना अच्छा अरेंजमेंट किया है, क्या बोलो यार। आज तो गाना है यार ऊपर ठीक है। तो फिलहाल राइडर्स पूरा यहाँ है हमारा का यूथ कांग्रेस का, टिबेटन यूथ कांग्रेस का प्रेसिडेंट, और यहाँ पे रीजनल टिबेटन यूथ कांग्रेस का प्रेसिडेंट है ना। यहाँ शादी करना है इसको, यहाँ देखिए अब इसको यहाँ बैठना है। बाकी हम सारा जा रहा है, इसका बाइक यही बैठेगा, इसका बाइक यही रखेगा और ये यही। 다들 내 소주의 수만 내시, 산의 소주의 수만 내시. 가서 네 마마 군유디, 아니 예자신 이거 있어, 전시 기치도 중지 기체 생이 기간에. 대나 야가 선선 bomlar 강네. 가서 내린 뒤 고주 시비.
라소 송도라 신라님 보인다 신라님 보 라소 송도라 신라님 보 나야다 ओके तो अभी यहाँ स्कूल में आया था उसके बाद को भूल गया ना तो बाइक पूरा यहीं रखा हमने अब यहाँ एक स्कूल है वो देखते हैं कौन सा स्कूल है छोटा बच्चा बहुत ज़्यादा है यहाँ पर है ना 미리 나보고 통중하는 때인데 미리 나보 수입이 나도 미리 되는 것도 없어. 이거는 미리 통중 너무 심해. 이거 제일 상하다. 오늘 제일에서 수술이가 미리 점이 얘가 상황이 통중이 미리 나보다 제일에서 수술사 소식을 듣다. 또 제일로 나오는 이 개만 따라서 상황이 다. 이 신심이 왜? We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. 딸이 미리 나무수에 기다리게 될 수 있는데 나제시아가 딸이 나무를 미리 계시면 파벌표야 오바마를 사셔야 되니까 딸이 난 미리 나무에 무슨 나무를 셔요 딸이 나무가 그렇소아 딸이 제수 좋아하게 되라 야가 지금 독계시 주시오 민지다 개미 세 중간에 받을 수익 나오려면 물질 빼요 인지쇼 그 네가 야가 지금 말하는 것이 그런 걸 보더니 나중에 이제 그치 되니 이게 수익이 제일 가까운데 아무개 감이야 아무개 감이야 아무개 감이야 everything oh मन में विश्वास पूरा है विश्वास आमुगे कामया एक दिन This is the UP 딸이 잡을 때 샤오세나 제일 게 중요한 나오서 보시면도 이제 유미소라 영화 대세기 유미소라 세모방이 보통은 장소에 있는 교육 모르다. 알아서 내 어린아이들 프로데이션한테 나보다 미워주면 괜찮네. 아주 내 capture인데 사인이 내일 보면 이게 나중에 중대 이제 장소에 있는 교육 모르다서 나를 나도 소화하는 거야. 아주 capture이 나는데 이메일에 나중에 시사들을 놓고 내가 나도 다시 시작하는 거 아주 내려내네. 내 선전처럼 시기 시작하는 거지. 쌤 차야 나도 지금 여러 소화지금 그 나무로 말하죠. 파스 그도 사실 말하죠. 계급 나중에 계급 싸도라 시작하고 보는 게 제목 뭐니 지 캐나다 사내 니는 이만 니나 배우고다 마두면 전에 나도 자꾸 보는 게 맞게 존중심이 있어요. 이제 보는 게 내가 또 요거 거다 तो हम अभी जा रहे हैं तीजू जा रहे हैं तीजू यहाँ से 94 किलोमीटर है यहाँ से ऊपर जाना ओके तो फाइनली तीजू पहुँच गया भाई यहाँ तीजू के टिबेटन है हाँ यहीं को लोकल पूरा यहाँ वेट कर रहे हैं तो फिलहाल कल हमने चैम्पियनिंग बैठा था मियो पे तो आज हम यहाँ तीजू पे आ गया 오, 양장지는 거우죠. 됐을 때. 누구라? 거우죠. 양장지.
ये है तिचुगा टिबेटन लोकल। 이건 하리올. तीजू में देख, यहाँ पर हमारा लंच यहीं होगा। यहाँ का सेटलमेंट, यहाँ का मतलब लोकल पीपल ने मतलब आज हमको लंच इनवाइट किया था। ओहो, फाइनली हम पहुंच गया मियो टिबेटन सेटलमेंट। अब ये मियो का रास्ता बहुत अच्छा है। जब कॉलोनी आने से पहले रास्ता पूरा एकदम मलाई है, मलाई। मियो टिबेटन सेटलमेंट। Hall. चला पर पैक चाहिए सही लो दे लो अन्ना पैक चाहिए लो अन्ना छा तुम जो छा चला मैं कोई चला थे Okay. Good morning. Welcome back to my channel. It's me, Master Rider. तो आज हम ऐसे करके हम मियो चोम्बेलिंग छोड़ के हम जा रहा है गुवाहाटी पे। वाह। ओके, तो फिलहाल ना यहाँ चाय पी रहा है। तो मैंने वहाँ दिल्ली से आते समय ना पूरा राइडिंग गियर पूरा गंदा हो गया था। आप लोग देख सकते हो ना, नीचे मैंने पैंट सफ़ेद पहना था, एकदम धूल। और यहाँ आ गया ना, दीदी ने देख बहुत अच्छा धोया था, मदद किया था। थैंक यू सो मच। दीदी का नाम है लकपा डोमा। शी इज़ फ्रॉम मियो चोम्बेलिंग। बहुत अच्छा और फ्रेंडली भी है। और यहाँ पर जितना भी लोकल हो बहुत ज़्यादा अच्छा है और बहुत प्यार है सब। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ना। तो फिलहाल अभी पीछे में ये कर रहा है, मतलब फ़ोटो खींच रहा है। तो मैं दिखाता हूँ आप लोग को, है ना। हम निकल रहा है, ये है पेमा क्यू का हॉल मियो पे है। तो मियो पर हम पूरा रेडी हो गया। तो फिलहाल हम यहाँ से निकल के हम जा रहे हैं गुवाहाटी। तो मैंने अपना बाइक पूरा मैंने अभी वार्म अप किया था, सामान पूरा लोडेड है। आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ ब्रेकफास्ट कर लिया। तभी भी फिलहाल मैंने ना एक ब्रेकफास्ट मैंने यहाँ डील किया है, तो मैं दिखाता हूँ। तब तक के लिए बने रहें, ठीक है। अब यहाँ से जा रहा है सीधा गुवाहाटी। यहाँ देखो पेमा का मतलब क्या मियो का यहीं तो लोकल। ओके, तो जाने से पहले सब खताक पहना रहा है। जैसे हम किसी में ये मानते हैं कि खताक पहनने से ना मतलब गुड विशेस। तो फिलहाल मैच तो पूरा रेडी है और यहाँ से हम निकल रहे हैं तुरंत गुवाहाटी में। यहाँ का टिबेटन पीपल बहुत अच्छा है। और यहाँ का यूनिटी है ना, मैंने अभी तक नहीं देखा था। कब जब भी मैं सेटलमेंट दूसरे में जाता था ना, ये जैसे यूनिटी मैंने अभी तक नहीं देखा। 정말 레전 상마 드롭이 맞아 제한다. Thank you so much. Yeah, very much. Thank you so much. 다음 말이 야, 괜찮아. Lasso, feminine look. 계란 날로 와. Lasso, tuche. Lasso, sure. Abbiamo questo nuovo nome. Lasso, tuche. Oh, tuche. 야야, 가수요. 안에 투잖아. 뭐 해?
ओके तो निकल रहा हूँ यहाँ से पूरा हो गया बाप सुबह सुबह से बाल में हाथ में हाँ लो cháu với kẻ lo लास्ट 할아버지도 많이 버려. ओके तो जाने से पहले एक फोटो खींचना चाहिए 시간도 된다고 어머니 중원이 제레스 딜리 교수이 샤베 시베 파도 대요 오치 Majan pebe be na. Kaje kondo chude bin cha yo nyel. Ko ti jure chik. Ti chik che. Ani kada de ngazu ta myo chomili yo kada ga se chude. Din de ne re sane mangbu mangbu chi ngune. Dari de ha lebe ya go chus. Din de na bu samlo ra de ba ge samle chap chi so sane chi so so ni de de ne ga samlo chi ko nyam de so pe sha. Project de ki ki mu chi pe sha. An de sane me pe sha. Am ji la pe sha. Din de na bu samlo ra wala. Min ta ba ni chi ka di che shu wala. बाइक को ऊपर बैठ गया अब जाना है रेडी करके फोटो भी हो गया पूरा हो गया लास्ट न्यू बाय बाय करना था ओके ओए दा बाय बाय लव या 정말 बाय जी लव या तो फिलहाल म्यू से हम निकल के करीबन 20 किलोमीटर हो गया तो यहाँ पर पेट्रोल डाल रहा है एक और 2 बत्ती ख़त्म हो गया ना तो वो डाल के हम सीधा जा रहा है गुवाहाटी ओ तो डिब्रूगढ़ की सोंबे की तो गए नहीं मंजुला ने छादा दी छे लसो तंग जो डिब्रूगढ़ सोंगे ऐसा लेसा तो फाइनली अब पहुंच गया यहाँ डिब्रूगढ़ टिबेटन वुलन मार्केट देख सकते हो आप लोग 달레스 라 탄다 디브루거기 베베기 톰사 베베 톰사 데레로 강니 있어요래서 네 독스체 क्यों मिजान हजर क्यों तो फैमिली ओके टोटल मिला के 20 फैमिली यहाँ पर है प्रधान हजर है प्रधान तंगा मछली अच्छा 5 प्रधान है तो प्रधान सु रहते ना मेन कुछ प्रधान दा स्वा गेबलो लेसा ओके लेसा हम सोंग हंडे सोंग यागले तो दा दिन दा नाम सिटी यागलो दा ओके फिलहाल अभी इतना दन सुखा ही पड़ा है अभी तो फिलहाल धंधा इतना भी नहीं जा रहा है खास क्योंकि मौसम का कारण से थोड़ा मौसम ठंडा होना चाहिए तब जाएगा ये पूरा गोली आइटम पूरा जाएगा गोली सब गोली है भाई गोली कहाँ से हो मैडम हम लोग दयाखर से कहाँ पर दयाखर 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 कहाँ पड़ता है वो इधर ही पड़ता है लोकल है अच्छा बढ़िया बढ़िया या मिंगर है ओके डिब्रूगढ़ में ऐसे ऐसे ना 2 है एक उस साइड एक इस साइड हमें दिखाता हूँ कहाँ से हो हाँ यहीं से लोकल है अच्छा धंधा कैसे चल रहा है बढ़िया बढ़िया टच ले नमस्ते नमस्ते बोनी कर लिया बोनी हुआ नहीं हुआ बोनी करना है भाई आप देख सकते हो ये डिब्रूगढ़ का टिबेटन मार्केट है टच ले सब गोली आइटम है गोली आइटम खाने रहे हाँ टिप्ती है क्या टिप्ती है ना कारण फिर क्या मांगे वैसे पे मको बा आले आसम म्यो
Tuting, ngau ada mion lemba. Ya, nice. काफी बड़ा है भाई. चला sama nyak pa tuh. Chala sama तो गोली दे शायद. लगे दे. चुप मरा. ओके तो ये फिलहाल ये डिब्रूगढ़ का टिबेटन मार्केट है. आप लोग देख सकते हो. तो ऐसे जैसे दो मार्केट है, एक यहाँ पर है, एक पल्ली साइड पे, ठीक है. कहाँ से हो आप लोग? सदिया. हाँ? सदिया. सदिया मतलब कहाँ पड़ता है वो? सदिया मतलब शांतिपुर. शांतिपुर में. अच्छा, बोनी हो गया? नहीं. धंधा कैसे चल रहा है? ठीक ही चल रहा है. ठीक चल रहा है. बढ़िया. आपका नाम? मेरा नाम सपना. सपना. कहाँ से? कहाँ से हो? हाँ? सलापत्तर वो कहाँ पड़ता है? फुलबाड़ी पे. अच्छा, धंधा कैसे चल रहा है? बढ़िया. बोनी हो गया? बढ़िया. अभी फ़िलहाल यहाँ धंधा इतना भी खास नहीं चल रहा है क्योंकि मौसम के कारण से है ना. मौसम अभी थोड़ा सा गर्म है. अगर मौसम एक बार ठंडा हो जाएगा ना तो ये जो भी गोली आइटम है ना वो जाने में सिर्फ 15 दिन या 1 महीना में तो तुरंत जाएगा. क्योंकि मैंने भी धंधा किया था ना. ओके, दिस इज़ डिब्रूगढ़ टिबेटन मार्केट. आप लोग देख सकते हो. मदद दीजिए. खुद ही मदद मांगने के लिए आया. आप कहाँ जा रहे हैं? ओके, तो ये बोलना था, मैंने अपना पुराना हेलमेट जो रॉयल एनफील्ड से मैंने लिया था ना, हिमालयन का, वो मैंने अंदर डाल दिया. तो मैंने ये नया लिया था. ये है ना स्टड का लिया था क्योंकि रास्ते में लिया था. वाइज़र नहीं था ना मेरा इसमें, तो मैंने ये लिया था. देख लो इसको उठा के, है ना. तो चश्मा भी है, साइड से चश्मा निकलता है. जैसे मान लो कि ऐसे है ना. जस्ट वेट. यो दिस देख, चश्मा भी निकलता है. देख लो आप लोग. तो फिलहाल हम यहाँ सब रेस्ट कर रहे हैं. थक गया भाई, बहुत ज़्यादा थक गया. मैं भी यहाँ रेस्ट कर रहा हूँ. ओहो बाप रे, अभी रात का बज रहा है 2 बजने वाला है. आप चलाते बाप रे. आज तो सोने का मन कर रहा है भाई, सोने का. बाप रे, आँख पूरा ये है क्या बोलूं, नींद आ रहा है. तो हम 1 घंटा चला के फिर से हम रेस्ट कर रहे हैं. 1 घंटा चला के फिर से रेस्ट कर रहे हैं. अब जाना है यहाँ से करीबन 70 किलोमीटर है. हाँ, गुवाहाटी पहुँचने में 1 घंटा और 18 मिनट. हाईवे बहुत अच्छा है, लेकिन यार आज हमने कितना चलाया पता है? टोटल मिला के वहाँ तक पहुँचने में ना हमने 19 या 20 घंटा चलाया. बाप रे, नॉन स्टॉप. हेलमेट नया लिया था ना, उसका कारण से थोड़ा सा अच्छा है क्योंकि वाइज़र है ना. वो वाले पे पुराना वाला यह वाला है ना, उसमें वाइज़र नहीं है. अब सोने का मन कर रहा है. हाँ वैसे ना हम ना आज इतना जल्दी और मतलब नॉन स्टॉप क्यों जा रहा है गुवाहाटी में, क्योंकि कल हमारा का मीडिया कॉन्फ्रेंस है. तो उसके लिए मतलब वहाँ लेट नहीं हो जाए सोच के तो हमने कंटिन्यू राइड किया था. ओके गाइस, तो फाइनली हम गुवाहाटी पे है. तो हम 2 दिन यहीं बैठ रहे हैं क्योंकि बाइक सर्विस करना है, तो मतलब मीडिया कॉन्फ्रेंस भी करना है ना. तो अभी देख फिलहाल यहाँ पूरा चेन लुब्रिकेट हो रहा है. हमारा मैकेनिक कर रहा है ना, आप देख सकते हो. पूरा गाड़ी पूरा यहाँ पर है. हमने यहाँ रात को स्टे किया था. ये लो. ओके, मैं आप लोग को रूम दिखाता हूँ, ठीक है. रूम अंदर तो थोड़ा सा मतलब मैसी है क्योंकि मतलब कल जब हम गुवाहाटी पहुँचा था सुबह 3 बजे पहुँचा, ठीक है. तो यही है. ओके.